टायर चोर। एक दुकान के सामने एक कार आकर रुकी। उस कार में से एक आदमी अपने परिवार के साथ उतरा। वे सब दुकान के अंदर गए। तभी एक व्यक्ति उस कार के पास आया। उसने कार के पहिए खोले। उस कार के नीचे उसने ईंटें रखी। ये देखकर कार का मालिक दौड़ता दौड़ता आया। वो चोर कार टायर को लुढ़काते हुए दूर जा रहा था। कार के मालिक ने तुरंत पुलिस को फोन लगाया। पुलिस स्टेशन में कार का मालिक और वो टायर चोर सब थे। एसआई मकरंद चोर से, कौन हो तुम? वैसे तुम्हारा बैकग्राउंड क्या है? तुम ये टायर चुरा कर किसे बेचते हो? तुम्हारा ये गैंग और क्या क्या चोरी करता है? चुपचाप सब कुछ उगल डालो, वरना तुम्हारे शरीर के सारे पुर्जे ढीला कर दूंगा। ये क्या पुलिस चाचा, मैं और चोर? मैं स्कूल जा रहा था तो रास्ते में मुझे ये टायर पड़ा मिला। मैंने बस खेलने के लिए इसे उठाया था। इसमें क्या गलती है अंकल जी? अरे ये क्या बकवास कर रहे हो? अरे खजूर पेड़ जितने लंबे हो और तुम स्कूल जाते हो, रास्ते में तुम्हें टायर मिला और खेलने के लिए ले जा रहे हो? हैं? एक तो टायर खोला, ईंटों को गाड़ी के नीचे रखा और तुम ले जा रहे हो और कहते हो कि तुम उसके साथ खेल रहे थे। हैं? मेरे चेहरे पर उल्लू लिखा है क्या? और नहीं तो क्या अंकल जी। अब मान लो रास्ते में आपको अमरूद का पेड़ दिखाई देता है, तब आप पेड़ पर चढ़कर बड़े ध्यान से अमरूद तोड़कर नीचे लाकर फिर प्यार से खाओगे ना। ये भी वैसा ही है अंकल जी। मेरा दिमाग खराब ना करो, कहकर लाठी उठाया। तभी एक बूढ़ा आदमी गांव के सरपंच को लेकर वहां आया। साहब, मेरा नाम शिवशंकर है। ये मेरा पोता चिंटू है। ये बचपन में टायर के साथ खेल रहा था कि इसके सर पर बिजली गिरी। तब से इसका दिमाग खराब हो गया है साहब। इसे कोई टायर पसंद आ जाए तो ये उसे खोलकर खेलता रहता है। तब मैं वो टायर कार के मालिक को वापस लौटा देता हूँ साहब। कृपा करके इसे छोड़ दीजिए साहब। जी हाँ, ये सच कह रहे हैं। मैं इसे बचपन से ही जानता हूँ। ठीक है, क्योंकि ये पागल है, मैं इसे छोड़ देता हूँ। फिर कार के मालिक से, क्यों भाई, तुम्हें तुम्हारा टायर मिल गया ना, अब तुम इसे ले जाओ। ये सब बातें जेल के अंदर बैठा वीरू सुन रहा था। तब वीरू को एक बहुत बढ़िया आइडिया सूझा। वीरू की गई चोरियों का कोई सबूत नहीं मिला तो मकरंद ने वीरू को उसी दिन जेल से रिहा कर दिया। उस रात को वीरू ने गांव में खड़े सारे कार, ट्रक, और बाकी वाहनों के पहिए खोले और चुरा ले गया। और उन गाड़ियों के नीचे उसने ईंटें रखी। फिर उन टायरों को एक गोदाम में छिपाया। अगले दिन उन वाहनों के मालिकों ने एसआई मकरंद को शिकायत की। एसआई ने तुरंत शिवशंकर और चिंटू को बुलवाया। क्यों इसे पागल कहकर मुझे उल्लू बनाते हो? कल रात को जिन टायरों को तुमने चुराया है उन्हें कहाँ छिपाया है, जल्दी बताओ। साहब, ये वाकई पागल है। ये इतने सारे टायर नहीं चुराता। जब भी उसे टायरों के साथ खेलने का जी करे तभी वो टायर खोलता है। मेरा विश्वास कीजिए साहब। हाँ अंकल, मैं सौगंध खाकर कहता हूँ, कल रात को मैं घर से बाहर ही नहीं निकला। घर पर ही मैं कार के खिलौने के साथ खेलता रहा और वहीं सो गया। हो सकता है कि तुम सच कह रहे हो, पर जिस तरह गाड़ियों के टायर खोलकर नीचे ईंटें रखे हैं, लगता है कि यह हरकत इसी का है। इसीलिए इन सबूतों के आधार पर चिंटू को ही इन चोरियों का कसूरवार ठहराया जाता है। इसीलिए जब तक सच का खुलासा ना हो, इसे हम जेल में ही रखेंगे। यूं चिंटू को जेल में बंद कर दिया। बेचारा शिवशंकर समझ नहीं पाया कि क्या करें। जेल के अंदर दूसरे कैदी चिंटू को खूब परेशान करते थे और उसे मारते रहते थे। एक दिन चिंटू एसआई मकरंद से, अंकल जी मुझे घर भेज दीजिए प्लीज, ये सब मुझे बहुत मारते हैं। जो खाना मुझे देते हैं वो भी ये सब खा जाते हैं। सॉरी चिंटू, जब तक असली चोर पकड़ा ना जाए हम तुम्हें नहीं छोड़ सकते। अगर वो चोर पकड़ा नहीं गया तो तुम्हें ही सजा मिलेगी। मैं कुछ नहीं कर सकता। बस
अंकल जी, आपने एक बात पर गौर किया? मैं तो सड़क पर पड़े 4-5 ईंटों को उठाकर कार के नीचे रखता था, लेकिन इतने सारे गाड़ियों के नीचे ईंटें रखने हो तो कम से कम 1 ट्रक ईंटों की जरूरत पड़ेगी। अब इतने सारे ईंटें सड़क पर तो मिलेंगी नहीं। उस चोर ने जरूर वो ईंटें कहीं खरीदा होगा। अरे हाँ, सच तो है। ये बात मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई? यूं सोचा, फिर तुरंत वो बाहर दौड़ा। मकरंद होलसेल ईंटों के व्यापारी के पास गया और चोरी के दिन उसके पास जिन लोगों ने ईंटें खरीदा उनका लिस्ट लिया। उस लिस्ट में वीरू का नाम भी था। मकरंद वीरू का पीछा करने लगा। वीरू उन टायर वाले गोदाम में गया। मकरंद ने तुरंत उसे गिरफ्तार किया। बाद में मकरंद ने चिंटू को रिहा किया और शिवशंकर से, आपका पोता पागल नहीं है, वो बहुत होशियार है। उस वीरू ने बहुत सारी चोरियां की, पर सबूत ना होने के कारण वो बचा रहा। आज आपके पोते के वजह से वो पकड़ा गया। आपके पोते को सही इलाज दिलाया तो वो बहुत होशियार आदमी बन सकता है। जो पैसे उसके इलाज के लिए खर्च होंगे, मैं डिपार्टमेंट से सिफारिश करके दिलाऊंगा। ये सुनकर शिवशंकर बहुत खुश हुआ। चिंटू का इलाज हुआ और कई सालों बाद चिंटू उसी गांव में एसआई बनकर आया। शिवशंकर और बाकी गांव वाले ये देखकर बहुत खुश हुए। ट्रैम्पोलिन जंपिंग। विराजपुर नाम का एक गांव था। वहां चंदू और लिखित नाम के 2 भाई थे। उनमें चंदू एवरेज स्टूडेंट था, पर कुछ ना कुछ नया करने की सोचता रहता था। इस बात का फायदा उठाकर सब उसे कुछ ना कुछ कहकर रुलाते रहते थे। एक दिन कॉलेज आए चंदू को देखकर लिखित, आ गया हलवा वाला आ गया, आ गया हलवा वाला आ गया कहकर चिढ़ा रहा था। ये देखकर रेखा, निखित, ये गलत बात है। कोई कॉलेज में चुप रहे तो उसका मतलब ये नहीं कि वो मूर्ख है। वैसे अपने सगे भाई को कोई ऐसे रुलाता है क्या? अरे ये क्या रेखा जी, आप उसकी तरफदारी कर रहे हो? कहीं कोई लव का तो चक्कर नहीं है ना? क्लास में फर्स्ट आना कोई बड़ी बात नहीं है। सोच विचार बढ़िया होनी चाहिए। यूं सोचने वाले को कम नहीं समझना चाहिए। बेमकसद जिंदगी गुजारने वाले तुम जैसों को ये बात समझ में नहीं आएगी। चुपचाप यहाँ से चले जाओ, नहीं तो प्रिंसिपल को कंप्लेन कर दूंगी। तब निखित वहाँ से चला गया। फिर चंदू से रेखा, चंदू, ये क्या आजकल तुम बहुत सोचते हो? घर में कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं रेखा, मैं ये सोच रहा था कि अपने कॉलेज के चारों ओर कम से कम 1000 स्टूडेंट्स होंगे। उनके मनोरंजन के लिए कोई बिजनेस रखना कैसा होगा, यही सोच रहा था। वो एक आइडिया आ जाए तो मैं तुम्हें बताऊंगा, कहकर वहाँ से चला गया। फिर घर में रात को पिताजी से, चंदू जी, कॉलेज के पास में ट्रैम्पोलिन जंपिंग का बंदोबस्त करना चाहता हूँ। अगर आप 1 लाख रुपए का निवेश करें तो। क्यों बच्चू, जंपिंग? हाँ, अच्छा, और कुछ नहीं सोचा तुम्हें? पहले तुम पढ़ाई कर लो, मुझे तुमसे कोई उम्मीद नहीं है। मैं तुम्हें 1 रुपया भी नहीं दूंगा। जो भी इन्वेस्ट करना हो तुम्हारे भाई निखित पर ही करूंगा, क्योंकि वो बुद्धिमान है। दोबारा ऐसे मूर्खता वाले आइडियाज के साथ मेरे पास ना आना। ये क्या, वो कोई बिजनेस करना चाहता है और आप उससे ऐसी बातें कर रहे हैं? ना माँ, रहने दो। जब विश्वास ही नहीं है तो उनसे पैसे नहीं लेना चाहिए, कहकर वहाँ से चला गया। अगले दिन चंदू ने रेखा से अपने पिताजी वाली बात कही। चंदू, तुम चिंता ना करो, मैं इन्वेस्ट करूंगी, पर एक शर्त है, तुम्हें मुझे भी एक पार्टनर बनाना होगा। तब चंदू खुशी से, ठीक है। अब दोनों ने मिलकर एक ट्रैम्पोलिन जंपिंग का इंतजाम किया। ये देखकर सब कॉलेज के स्टूडेंट्स ने चंदू और रेखा की प्रशंसा की। धीरे धीरे सारे स्टूडेंट्स वो ट्रैम्पोलिन जंपिंग में आकर जंप करने लगे। ये देखकर घर आए निखित अपने पिताजी से, पिताजी, मुझे 10 लाख रुपए चाहिए। मैं भी इस मूर्ख की तरह एक स्विमिंग पूल बनाऊंगा। सारा कॉलेज मेरा लोहा मानेगा। भैया, कॉलेज आकर स्विमिंग कौन करेगा? उस जगह पर स्विमिंग पूल ठीक नहीं होगा, जरा सोच लो। क्यों रे, आधे मार्क लाने वाले तुम टॉपर को मशवरा देते हो? चलो जाओ यहाँ से। यूं कुछ दिनों बाद खूब पैसे खर्च करके निखित ने एक स्विमिंग पूल बनाया, पर कोई वहां नहीं आया। पर चंदू का ट्रैम्पोलिन जंपिंग दिन बर दिन खूब मशहूर होता जा रहा था। इतना ही नहीं, दूर दूर से माँ बाप छोटे छोटे बच्चों को भी वहां लेके आने लगे। एक दिन निखित के पिताजी श्याम के पास साहूकार चमन आया और, क्यों श्याम, स्विमिंग पूल कहकर 10 लाख रुपए तुम उधार ले गए मेरे से। तुमने कहा ऐसे कमाएंगे वैसे कमाएंगे, पर 3 महीने हो गए, कोई भी नहीं आया।
और उसका ब्याज ही बढ़ गया है। ना तुम मूलधन दे रहे हो ना ही ब्याज। मेरे सारे पैसे तुरंत वापस कर दो, नहीं तो तुम अपना घर मेरे नाम लिख के दे दो। ये सुनकर निखित, क्यों सेठ, ज्यादा बकवास कर रहे हो? अरे धंधे में नफा नुकसान तो होता ही है, दे देंगे तुम्हारे पैसे, पर यूं घर आकर तमाशा करना ठीक नहीं है। अच्छा, पर जब पैसे ले रहे थे तब तो ये सब बातें नहीं कही आप लोगों ने। क्यों बेटा, तुम जैसों को ठीक करने के लिए ही इन लोगों को लेके आया हूँ। कहकर अपने साथ आए गुंडों से चमन, अरे सुनो, इनके घर के सामान लोग सबको निकाल कर बाहर फेंको। ये सुनकर गुंडे सामान को बाहर फेंक रहे थे कि निकित उनके सामने जाकर खड़ा हो गया। अब गुंडे श्याम और निकित को मार रहे थे। तभी चंदू वहां आया और उन गुंडों को मारकर फिर चमन सेठ से, सेठ तुम्हारे पैसों की जिम्मेदारी मेरी है, प्लीज मेहरबानी करके यूं हर बार यहाँ आकर गड़बड़ ना करो, एक बार मेरी बात मान लो। अरे चंदू भाई, मैं जानता हूँ कि तुम कितने सक्सेसफुल हो। तुम कहते हो तो ठीक है, तुम कहो तो जितने मर्जी दिन रुक जाता हूँ। कहकर वहां से चला गया। तब श्याम और निकित ने अपनी गलती जाना और चंदू से माफ करने के लिए कहा।